बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट। आर सप्ताह भयंकर बात्या नौरे पुणी एक लघुचाप 48 घंटा पर हेब शक्तिशाली। तेबे भय बढ़ाऊची बात्या पुणी राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा एपटे बर्षिब सेपटे थरिब सारा ओडिशा। बात्या को नहीं बढ़ुची भय कालीठू बदली पाग एसबू जिला को सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आज ताजा खबर। तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आपने जापर। तेज आपने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करने सहित अलग सांगसाथी मानू शेयर करनी। जदि आमर ये चैनल आप नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता। आसंता सप्ताह बंगोपसागर में सृष्टि होपे सामुद्रिक झड़। संभाव्य सामुद्रिक झड़ नहीं विंड पूर्वानुमान करिछि। विंड्र अमेरिका जीएफएस मॉडल संभाव्य बात्या आकलन करिछि। सेपटे अमेरिका पानीपाग विज्ञानी जासन निकोलस आकलन करिसेंति आसंता सप्ताह बंगोपसागर में सृष्टि होपे लघुचाप। एथिपाई पाग अनुकूल रहिछि। दक्षिण बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही किंतु संभाव्य लघुचाप क्षेत्र ट्राक और तीव्रता बाबद कौन पूर्वानुमान करना जासन निकोलस। अन्यपटे संभाव्य लघुचाप सामुद्रिक झड़ किंबा बात्यार रूप नेब कि नहीं ताहा परवर्ती मुहूर्त में स्पष्ट सूचना मिल पार भारतीय पानीपाग विज्ञानी कहते। सेपटे नौरे पुणी एक लघुचाप 48 घंटा पर शक्तिशाली हुई तमिलनाडु पुंडुचेरी तटमुहा हेब। तेबे 9 तारिख में लघुचाप दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर और श्रीलंका उपकूल में लघुचाप संभावना नहीं आकलन कर भुवनेश्वर पानीपाग विज्ञान केन्द्र पानीपाग विज्ञानी उमाशंकर दास। यह क्रमशः उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिब। तेबे लघुचाप सृष्टि 48 घंटा पर यह शक्तिशाली हुई तमिलनाडु पुंडुचेरी तट मुहां हेब बोली पूर्वानुमान करिसेंति उमाशंकर दास। तेबे आसंता सप्ताह बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होई पारे बोली पूर्वानुमान करिसेंति अमेरिकार पानीपाग संस्था आक्यू वेदर विज्ञानी जासन निकोलस। एथिपाई पाग अनुकूल रही। तेबे दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। एने किंतु संभाव्य लघुचाप क्षेत्र ट्राक और तीव्रता बाबद एपर्यंत कौन पूर्वानुमान कराई नहीं। तेबे अन्यपटे आगक दुईटी घूर्णिबल सृष्टि होवार संभावना थिबा किछि पानीपाग विज्ञानी आकलन करिसेंति। आ सेपटे कलबल करुछि कुहुड़ी। कुहुड़ीर चादर तले झारसुगुड़ा जातीय राजपथ में जानवाहन चलाचल बाधाप्राप्त। झारसुगुड़े घन कुहुड़ीर आसरण फल जनजीवन अस्तव्यस्त जहाँकि बाधाप्राप्त होइछे। आज सकाळू चारिआडे कुहुड़ीर आस्तरण देखा मिलता। सकाळू सकाळू कुहुड़ीर मात्रा एते अधिक थिला जे जातीय राजपथ में जानवाहन चलाचल असुविधा सृष्टि होइथिला। तेज सकाळ 9टा पर्यंत चारिआडे कुहुड़ी लगी रही। जातीय राजपथ में गाड़ी चालकों को लाइट लगाई गाड़ी चलाउथवा देखा जाइथिला। चलित वर्ष एभली कुहुड़ी प्रथम थर पर देखा जाइछि। तेबे दीपावली पर एभली दृश्य देखा मिलता बेले एबे पुणी एते परिमाणर कुहुड़ी देखि दिल्ली भली झारसुगुड़ारे मध्य बाण फुटाइबा जोगु प्रदूषण मात्रा अधिक बढ़िथिबा कुहा जाउछे। आ सेपटे आगकू भयंकर शीत भी मारी आसुछे। तेबे एपटे थरिब सेपटे बर्षिब वर्षा सांगकू थराइब शीत। आ सेपटे भय बढ़ाऊची बात्या। तेबे आगकू नहीं एने स्पष्ट सूचना मिल पार। तेबे एथला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगकू नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मोर रहिली जय जगन्नाथ।